हमारे सारे खिलौने मिट्टी में हो गए हैं। मेरी जेसीबी भी गंदी हो गई है। मेरी ये वाली जेसीबी, टॉमी सब गंदे हो गए हैं। ये हिम्मत किसकी हुई? क्या पता किसने करा। मैं इसका मुंह तोड़ दूंगी। हाँ, ये सब क्या हो गया? तो जल्दी से हम अपने खिलौनों को साइड में रखते हैं और इस नदी में से हम अपने ये डूबे हुए खिलौनों को भी बाहर निकालते हैं। चलो अब हम अपनी जेसीबी की मदद से अपने इन खिलौनों को भी बाहर निकालते हैं। सबसे पहले मैं इस गाड़ी को निकालती हूँ बाहर। देखो बच्चों, अरे वाह, ये तो बाहर आ गई है। चलो इसको मैं सबसे पहले इसको निकालती हूँ। चलो इसको धोते हैं, धो दी। हाँ, देखो ये हमारी मोस्टर ट्रक है। चलो इसको बाहर निकालती हूँ मैं। और ये हमारी क्या है? देखो ये हमारी एक और गाड़ी है, इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। और ये देखो, ये भी हमारी और भी गाड़ियाँ हैं जिसको मैं बाहर निकालती हूँ। अरे वाह, और मैं इसको भी बाहर निकालती हूँ बच्चों। चलो अब जल्दी से मैं अपनी इन गाड़ियों को इस तालाब में धोती हूँ। बिंग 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 बिंग। ये हमारी जेसीबी की भी पानी के अंदर गई। अब हम इसको धोते हैं। देखो यहाँ पर कितनी गंदी हो गई है। देखो बिल्कुल साफ हो चुकी है हमारी जेसीबी। अब इसको हम पीछे से धोते हैं। अरे वाह, चलो ये साफ हो चुकी है। अरे वाह, पानी में खेलने में तो बहुत मजा आता है। चलो इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। चलो हम इसको भी बाहर लेके जाते हैं। चलो अब हम इन गाड़ियों में से कौन सी गाड़ियों को धोएं? इस जेसीबी को धोते हैं। चलो इस जेसीबी को मैं पकड़ती हूँ। चलो अब हम इसको धोते हैं। बोइंग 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 बोइंग। देखो ये तो डायरेक्ट अंदर गई। अब हम इसको भी धोते हैं। देखो बच्चों कितना मजा आ रहा है। ये धोने में मजा आ रहा है। चलो ये भी साफ हो चुकी है। इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। चलो हमारी ये जेसीबी भी बाहर गई। अब हम इनमें से किसको निकालें? हाँ, सबसे पहले मैं इसको उठाती हूँ। चलो इसको भी हम धोते हैं। डिंग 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 डिंग। देखो ये वाली भी गाड़ी भी अंदर गई। मजा आ गया। डिंगड़ा कटक डिंग डिंगड़े कटक डिंग। चलो इसको भी मैंने धो दिया है। अब मैं इसको बाहर निकालती हूँ। देखो अब मैंने इसको बाहर। चलो ये हमारी जेसीबी भी अब बाहर आएगी। चलो अब मैं इन गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी को उठाऊं? इसको लूं या इसको लूं? ये तीनों ही रेड कलर की है। चलो मैं अपनी इस गाड़ी को लेती हूँ। चलो मैं अब अपनी इस गाड़ी को धोती हूँ। अरे वाह, ये तो अंदर चली गई है। चलो इसको भी मैं साफ करती हूँ। आज तो मजा आ गया। चलो इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। चलो अब हम ये वाला हेलीकॉप्टर इस ट्रक में दोनों में से एक चीज धोते हैं। चलो मैं अपनी ट्रक को उठाती हूँ। देखो ये कितना गंदा हो चुका है। टिंग डिंग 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 डिंग। वू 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 वू। देखो ये गया अंदर। अब इसको मैं धोती हूँ। देखो ये पानी कितना गंदा हो चुका है। अरे बाप रे, चलो हम जल्दी से इसको भी साफ करके बाहर निकालते हैं जिससे हमारी। चलो अब मैंने इसको धो दिया है, इसको हम बाहर निकालते हैं। चलो अब हम इनमें से किसी एक को धोते हैं। देखो हमारा टॉमी, देखो हमारा टॉमी तो कितना गंदा हो चुका है। जल्दी से इसको धोते हैं। देखो टॉमी गया अंदर। जल्दी से साफ करते हैं इसको, वरना यहाँ पर कोई भूत आने वाला है। जल्दी से हम इस कुएं से बाहर जाते हैं। इसको भी मैंने साफ कर लिया है। अब हम इसको बाहर निकालते हैं। चलो बच्चों, टिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग। चलो अब हम इस एम्बुलेंस को साफ करते हैं। जल्दी से इसको उठाते हैं। देखो कितनी गंदी हो चुकी है ये तो। चलो बोइंग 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 बोइंग। देखो ये तो अंदर गई। अब जल्दी से इसको भी साफ करते हैं। ये कितनी ज्यादा गंदी हो चुकी है। देखो बच्चों, और ये मैं इसको बाहर निकालती हूँ। अब हम इन सब में से किसी एक को उठाना पड़ेगा हमें। हम एक काम करते हैं, हमारी मोस्टर ट्रक को उठाते हैं। बोइंग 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 बोइंग। अरे ये तो गई नहीं अंदर, इसको मैं फेंक देती हूँ। अरे वाह, ये यहाँ पे तो बहुत ही मजा आ रहा है। इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। अब मैं किसको उठाऊँ, इसको या इसको? चलो हम जल्दी से अकड़ बकड़ करते। अकड़ बकड़ बम्मे बो, 80 90 पूरे 100। चलो इसको उठाते हैं। चलो बोइंग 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 बोइंग। ये गई अंदर। चलो इसको भी मैंने साफ कर दिया है। देखो ये कितनी गंदी हो रही है। मुझे तो ये देखकर ही रोना आ रहा है। चलो मैं इसको उठाती हूँ। चलो हम यहाँ से चलते हैं। अब हम जल्दी से हमारे ट्रैक्टर को उठाते हैं।
देखो ट्रैक्टर तो कितना गंदा हो रहा है, इसको मैंने पानी में डाल दिया है। अब मैं जल्दी से इसको भी नहला देती हूँ। देखो हमारा ट्रैक्टर कितना गंदा हो गया है। चलो ट्रैक्टर इतना गंदा ना हो, चलो हम इसको साफ कर देते हैं। देखो हमारा ट्रैक्टर भी साफ हो चुका है, इसको भी मैं बाहर निकालती हूँ। और बच्चों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना अगर आपको वीडियो पसंद आया तो। देखो बच्चों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को प्लीज़ लाइक करना ऐसे ही अच्छे वीडियो देखने के लिए।